पृथ्वी शॉ, एक चमकता सितारा जो गिर गया। एक समय था जब पृथ्वी शॉ को भारतीय क्रिकेट का अगला सचिन तेंदुलकर कहा जा रहा था। अंडर 19 वर्ल्ड कप जीत, टेस्ट डेब्यू में शतक और तेजी से बढ़ता स्टारडम। लेकिन फिर आया एक ऐसा मोड़ जिसने उनके करियर को हिलाकर रख दिया। साल 2019 में बीसीसीआई ने पृथ्वी शॉ पर 8 महीने का बैन लगा दिया। वजह, एक कफ सिरप जिसे उन्होंने डॉक्टर की सलाह के बिना लिया था। इस सिरप में था एक प्रतिबंधित पदार्थ, फॉस्फोटर्बुटालिन, जो वाडा की लिस्ट में डोपिंग कैटेगरी में आता है। कई बार खिलाड़ी अनजाने में ऐसी दवाएं ले लेते हैं जो नियमों के खिलाफ होती हैं, लेकिन अंतर्राष्ट्रीय खेल संगठनों के लिए नियम होते हैं। पृथ्वी ने गलती मानी, लेकिन नुकसान हो चुका था। इस बैन के बाद पृथ्वी की फॉर्म भी डगमगाने लगी। लगातार चोटें, टीम से बाहर होना और आईपीएल में भी प्रदर्शन गिरता गया। उन्हें कई बार टीम इंडिया से अंदर बाहर किया गया। लेकिन क्या वाकई पृथ्वी शॉ का करियर खत्म हो चुका है? उम्र अभी सिर्फ 25 साल है, प्रतिभा में कोई कमी नहीं है। सवाल सिर्फ एक है, क्या वह वापसी की भूख रखते हैं? एक छोटी सी लापरवाही ने बड़े सपनों को रोक दिया। लेकिन अगर इरादे मजबूत हों तो वापसी नामुमकिन नहीं। क्या पृथ्वी शॉ एक और मौका पा सकते हैं? यह वक्त ही बताएगा। अगर आपको लगता है कि पृथ्वी शॉ वापसी कर सकते हैं